आज पुणे गया था एक स्पॉट वेल्डिंग मशीन सप्लायर के पास अपना कंपोनेंट ट्रायल के लिए लेके। पहला वेल्ड फ्रैंकली उतना अच्छा नहीं था। सेटिंग एडजस्ट किया, एम्पियर चेंज किया, नेक्स्ट वेल्ड थोड़ा बेटर था। फाइनल पास के बाद मैंने हैमर से वेल्ड चिप आउट टेस्ट किया, स्ट्रेंथ सही है, इस एप्लीकेशन के हिसाब से एक्सेप्टेबल वेल्ड था। हर ट्रायल परफेक्ट नहीं होता, बट जब रिजल्ट्स मिलता है तो सेटिस्फेक्शन अलग ही होता है।